दादाजी नमस्ते। नमस्ते दादाजी नमस्ते। नमस्ते बेटा नमस्ते। दादाजी प्रतीक कहाँ है? बाहर गया हूँगा बेटा, बाहर गया हूँगा। अच्छा। दादाजी यार आपकी खांसी तो रुक ही नहीं रही यार। दादाजी आपकी दवाई कहाँ रखी है? वही टेबल पे रहती है बेटा। कहाँ? टेबल पे? ये है क्या? ये लीजिए, 2 झक्कर मार लीजिए। आराम से आराम से दीजिए, मैं बॉटल रखता हूँ। शुक्रिया बेटा। दादाजी आप सो गए क्या? सोते हुए क्या क्यूट लगते हो यार दादाजी आप। कब से खास रहे थे बेचारे। ये इनका पोता है, पता नहीं कहाँ चला गया क्या बेचारे दादाजी। सो जाओ दादाजी आप, सो जाओ। दादाजी मैं आ गया। अरे भाई संकेत तू कब आया भाई? अबे साले कहाँ गया था तू? देख दादाजी कब से खांस रहे थे। सॉरी भाई, लेट हो गया यार। वो तो अच्छा हुआ मैंने इनको ये दवाई दे दी। देख अब कितने अच्छे से सो रहे। अबे कौन सी दवाई? खांसी की। अबे वो तो मेल आने गया था अभी। तो ये कौन सी दवाई है? अबे चूहे मारने की दवाई है। दादाजी दादाजी भाई प्रतीक भाई इंश्योरेंस तो था ना?